अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तुसी वेख रहे हो इस वक्त स्टार ऑफ मुल्तान तो मैं थोड़ा अपना नैयर अब्बास। अज एक ऐसे खूबसूरत फनकार दे नाल अल्लाह ने सानू शर्फ बख्शिया आम लाइफ च वक्त गुजारन दा, ते जिहड़े उन्होंने वैल विशर ने उन्होंने परस्तार ने वो भी बड़े हैप्पी होणगे। थिएटर च उन्होंने वेख्या तुसी बेशुमार, टैलीफिल्मां च बेशुमार उन्होंने वेख्या, कोई ऐसा शोबिज़ दा शोभा नहीं जिहड़ा उन्होंने बाखूबी ना सर अंजाम दिता होवे। मेरा छोटा वीर लेकिन छोटे कद दा बहुत वड्डा फनकार, बचपन च ही इन्हें थड़तली पाती है, वड्डा होकर पता नहीं की करेगा। आओ मिलने आओ उस खूबसूरत फनकार नू जिहड़ा तुहाडा ते मेरा सांझी प्यार करने वाला भरा है, शान बेला साहब। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम असलाम नैयर भाई, की हाल है, ठीक ठाक हो? अलहमदुलिल्लाह। बेला साहब की फील कर रहे हो अज साडा स्टार ऑफ मुल्तान तुहानू कैचर कर रहे हैं और तुहाडे जिहड़े लाइव प्रस्तार ने इस वक्त तुहानू वेख रहे ने सुन रहे ने जिन्हां ने सिर्फ तुहानू थिएटर च वेख्या है, की फील कर रहे हो जी? सब तो पहले तो जिहड़े मेरे चाण वाले मैं देख रहे हैं, मैं दिल की गहराइयां नाल उन्हां नू सलाम कहांगा और मैं स्टार ऑफ मुल्तान नू रिक्वेस्ट करांगा कि जिहड़ा तुसीं नुमाइंदा नाल लई फिरदे उहनू दुध शुद्ध पियाओ, को फ्रूट शरूट खवाओ भी, मतलब सही नज़र भी आवे। उत्तों तुसीं काला सूट उहनू पुआता है, मैं हुण किहड़ियां गल्लां दा जवाब दिया, मैनू इह नहीं समझ आ रहा इन्हां च नज़र रबा साहब किते ने, मैं कि भी उत्तों काला जी नहीं। कमजोरी का की इलाज है बेला साहब जी? मैं पैर तो सैकल चढ़ाती तुहाडे भी तुहाडे च वजे आ, मैं की होया रौला की? कमजोरी वालों नहीं कह रहा नज़र भी, मतलब थोड़ा बहुत रंग शंग भी कढ़ो, मतलब इन्हां दिनां च भी नहीं कढ़ रहे, वेले रह के भी मतलब तुसीं रंग नहीं कढ़ रहे हो जी, खैर होवे तुहाडी ते। रंग इको ही निकलना सी अल्लाह नूं बरारू लाग साहब दा, तेरे रंग रंग देखो ना ऐ जे रंग किधरे लग रहा भी तुहाडा किधरों भी इंज दा होणा है। ਉਹ ਰੰਗ ਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਕੋਈ ਵੀ ਔਰਤ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਇਸ ਰੰਗ ਦਾ ਕੱਪੜਾ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾਉਣਾ। ਇਹ ਉਹ ਰੰਗ ਆ ਭਾਈ ਜਾਨ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਦੋਸਤ ਪਾਰਕ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁਣ ਸਿਗਰਟ ਪੀ ਰਹੇ ਉਹਨੂੰ ਤੋਂ ਪਿਓ ਆਵੇ ਤਾਂ ਰੰਗ ਨਹੀਂ ਉੱਡ ਜਾਂਦਾ, ਇਹ ਉਹ ਰੰਗ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਤਲਬ ਰੰਗ ਦੀ ਵੀ ਪਛਾਣ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਗੌਰ ਨਾ ਦੇਖੋ ਯਾਰ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਟਾਰ ਔਫ ਮੁਲਤਾਨ, ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਯਾਰ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਲਈ ਫਿਰਦੇ ਹੋ ਯਾਰ, ਤੋਬਾ ਬਾਈ। ਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਖੈਰ ਕਰੇ, ਉਹ ਬਿੱਲੀ ਨਵਾਉਣ ਵਾਲੇ ਥਰਮੋਸ ਤੈਨੂੰ ਅਕਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਇਹ ਦੇਖੋ ਮਹਿਮਾਨ ਕੋ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਸੱਤੇ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਉੱਤੋਂ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈਣ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਚੁੱਕਦਾ ਕਰਨ ਦੇ ਆ, ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਕਰੋ। ਅੱਛਾ ਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਸਤਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾਇਆ ਹੋਗਾ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸ਼ਾਰਪ ਆਦਮੀ ਹੈ। ਔਰ ਦੇਖੋ ਆਰਟਿਸਟ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਰਪ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਚੌਕਸ ਆਦਮੀ ਹੈ ਸ਼ਾਨ ਬੇਲਾ ਸਾਹਿਬ। ਅੱਛਾ ਸ਼ਾਨ ਬੇਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਕੈਰੀਅਰ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਆਰਟਿਸਟ ਬਣਨਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਆਰਟਿਸਟ ਕੋ ਮੁਤਾਸਰ ਹੋਏ ਸੀ? ਜੀ ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਬਜ਼ਾਤੇ ਖੁਦ ਮੇਰਾ ਸ਼ੋਬਿਸ ਜਾਣ ਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮੇਰੇ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਫਿਲਮਾਂ ਵਗੈਰਾ ਦੇਖਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਜਵੇਦ ਗੋਡੂ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਨਾ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਸ਼ਾਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ਾਨੀ ਆ ਗਿਆ ਜਵੇਦ ਗੋਡੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਮੈਂ ਵੀ ਜੁੜ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿ ਯਾਰ ਅਗਰ ਮੈਂ ਰੀਅਲ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਆਵਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਉਦੋਂ ਕਿੰਨੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਗੇ, ਅਤੇ ਸਿਰਫ ਇਹ ਘਰ ਵਾਲੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲਈ ਮੈਂ ਇਸ ਫੀਲਡ 'ਚ ਆਇਆ ਔਰ ਇਸ ਫੀਲਡ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਵੱਡਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਹਿਫਜ਼ ਇਮਾਨ 'ਚ ਰੱਖੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਵੀ ਇਸ ਫੀਲਡ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਨੇ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਅਤੇ ਮੈਂ 14 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਇਸ ਫੀਲਡ 'ਚ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਵੱਡਾ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਵੀ ਜਿਹਨੇ ਪਿਆਰ ਨਾ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ, ਔਰ 14 ਸਾਲ ਇਸ ਫੀਲਡ 'ਚ ਕੁਝ ਵੀ ਮਾਇਨੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਨਹੀਰ ਬਾਈ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ 14 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤੇ ਸਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਡਿਆਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਬਹੁਤਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਦਿਆਂਗਾ ਯੂਸਫ ਕਾਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਬਕਾਇਦਾ ਸ਼ਫਕਤ ਦਾ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਜੀ ਸਾਡੇ ਸਿਰ 'ਤੇ। ਨੋ ਡਾਊਟ ਸ਼ਾਨ ਬੇਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਯੂਸਫ ਕਾਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਐਸਾ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਮਾਜ਼ੀ 'ਚ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਐਜ਼ ਏ ਆਰਟਿਸਟ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾ ਕਮਾਲ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਹੁਣ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਬਾਖੂਬੀ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਨੀਅਰਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਕਈ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਗਏ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਪਿਆਰ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿਓ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਈ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਚਲੇ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮਤਲਬ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ, ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਤਾਂ ਸਕਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਚਲੇ ਗਏ ਆ, ਸਿਰਫ ਆਖਰੀ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰਾਂਦੇ ਹੋ ਭਾਅ ਜੀ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਰਿਕਾਰਡ ਬਣਵਾਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਯਾਰ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਬੇਲਾ ਸਾਹਿਬ, ਅਗਲੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਰਨੇ ਨੇ? ਅਗਲੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕਰਨੇ? ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰ ਲਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਦੁਕਾਨ ਦੇ ਇੱਕ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਪਾਇਆ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਲਾਂਗਾ ਭਾਅ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਮੇਰਾ ਰਿਕਾਰਡ ਤੇ ਬਣਾਉਂਦੇ, ਮੈਂ ਅਗਲੇ ਇੰਟਰਵਿਊ 'ਚ ਕਵਾਂ ਹਾਏ ਰੋ ਪੇਟ ਕੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦਿਆਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸਨ ਵੱਡੇ, ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾ ਰਿਹਾ ਪਾਇਆ ਨਾ। ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਆਪ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਰ ਰਿਹਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਮੌਤ ਦਾ ਰਕਸ਼ਾ ਪਾਇਆ, ਵੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਦੋਜ਼ਖ ਦੀ ਚਾਬੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਰਦਾ? ਗੱਲ ਚਾਬੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਦੇਖੋ ਇਹ ਦੇਖੋ ਨਾ ਤਕਰੀਬਨ ਮੈਂ ਫੀਲਡ ਦੇ ਬੰਦੇ ਗਿਣਾ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਆਖਰੀ ਹੁਣ ਫਿਰਨ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵਕਤ ਹੀ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿ ਅਗਲਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕਵੇ ਵੀ ਸਹੀ, ਹੁਣ ਕਹਾਂ ਰੁਕੋ ਯਾਰ ਨਹੀਰ ਬਾਈ ਦੀ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਦਿਆਂਗਾ, ਤਾਂ ਕਿ ਕਹਿ ਸਕਾਂ ਕਿ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਿੰਨੇ ਜਿੰਨੇ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਸਨ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਗਏ।
ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਸ਼ਾਮ ਬੇਲਾ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਵਾਕਈ ਇਹ ਚੁੱਕਸ ਆਦਮੀ ਹੈ ਐਨ ਜੀ ਓਨ ਦੀ ਸੈੱਟ ਔਰ ਵਿੰਗ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਜਿੰਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਫਨਕਾਰ ਹੈ ਉਨਾ ਹੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਅੱਛਾ ਤੇ ਇਹ ਦੱਸੋ ਬੇਲਾ ਸਾਹਿਬ ਮੁਫਤਾ ਨੇ ਨਹੀਂ ਬਈ ਗੱਲ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਫਨਕਾਰ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਅੱਲਾਹ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਚਾਹਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਅੱਲਾਹ ਵੱਲੋਂ ਡਿਊਟੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਸਾਉਣਾ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬੇਰੋਜ਼ਗਾਰ ਹਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇਹ ਫੀਲਿੰਗ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲੋਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਚਾਹਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਹਸਾ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਟੈਨਸ਼ਨ ਦੇ ਆਲਮ 'ਚ वाह वाह बड़ी अच्छी सोच देखो फनकार आना सोच शान बेला साहब और मैं मुतफिक हाँ थोड़े को क्योंकि मैं भी आर्टिस्ट हाँ तो हर आर्टिस्ट ही वो यही सोच होगी कि अंदर से जी रूह है वो वो बेचारे की मरी पई है तो बाकी अल्लाह लो एक परेशानी आई अल्लाह टालेगा तो यह दसो शान बेला साहब कि तुसी अपने जेडे तुहाडे जूनियर्स ने या आने वाले ने तुहाडे फॉलोअर तुसी उन्होंने अपनी ऑब्जरवेशन सेंच रखनी अपनी स्ट्रगल सेंच रखनी फिर दसना है कि वह यह फील्ड ज्वाइन करन या ना करन जी नहीं यार भाई इस फील्ड में ज्वाइन करन मैं नहीं समझते इस फील्ड में कोई मसला है हाँ कुछ मतलब राह ने क्यों ना रावों छड़ के फील्ड में ज्वाइन करन मतलब मैं नहीं इस किसी भी 14 साल किसी जूनियर को सुनिया भी वड़े प्यार करते हैं तो मेरे से तो कोई अच्छी गल नहीं उन्होंने वड्डियां का ही प्यार से भी मेरे ना प्यार करते सन तो मैं समझना कि वड्डियां को जो तुम वड्डियां को अगर वड्डे होकर बनोगे ना फिर नहीं वड्डियां के हमेशा हमेशा बच्चे बन के तुम रवोगे तो ना प्यार करे आन जूनियर आन इस फील्ड में कोई मसला नहीं है लेकिन काम करन आन बजाय के आशिक मशूकी करन आन वाह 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 बड़ा अच्छा जवाब शान बेला साहब और अल्लाह का तुहाडे ते कैसा क्रेडिट है अल्लाह की खास रहमत है शान बेला साहब कि तुसी कह के मकसद वड्डा एक वक्त ना बनता है अल्लाह की रहमत रमत बनता है तो लेकिन तुसी वड्डे बन भी गए तो तुसी बचपन च ही रहना है कैसा अलमी है हाय तो वाह की मतलब तुसी याद कर ए देखो ना मैं यही अगे कह रहा भी अज तुसी ऐसी जगह ते नहीं बैठे होंगे तो इंज की गल करते मैनू बेबस कर दे ओ यार ताड़ी मेहरबानी या इनू मतलब करोना लिस्ट च पाओ या इनू अपने चैनल तो कढ़ो यार की मतलब तुसी लाए हो यार कूड़ या करैक्टर यार कैसी बात है कि तुहाडा जिहड़ा पुत्र होएगा शादी होएगी अल्लाह दी रहमत नाल पहला पुत्र ही होएगा हां ते 15 साल बाद वह भी तुहानू कहेगा तू तो 15 साल बाद भी इंज ते रहना उन्हें कहना कि अब्बा जी मेरी जुत्ती पा लवो तुसी कोई नहीं ना लवो ईद डबल खर्चा ना करो मेरा बेटा भी तुहाडे वर्गा ना फरमान होएगा भी मतलब जमदिया मैनू गल्लां करन लग पेगा मैं उहदी लत ना तोड़ देआं की हो गया नहीं तुसी हां जी मैं पुत्र दी हाँ जी तो होर कहती मैं ताड़ी तोड़ दिया जे ताड़ी जबान वड़ दिया मतलब तुसी की मैनू खजान टोर पे हो अच्छा भैन भरावां च घर च वड्डे हो तुसी नहीं नहीं यार भाई मेरा तीसरा नंबर है अच्छा जी मेरे तो छोटे तीन भैन भाई ने तो तुसी वड्डे हो जी तुहाडे तो भी छोटे ने ओए होए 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 ते तुसी वड्डे होना तो ते छोटे बेचारे परेशानी वाली गल है मैनू ए दसो तुसी वधे क्यों नहीं की रोला की किसी दा डर खौफ है कोई टैक्स नहीं भरया क्यों नहीं वध सके तुसी तुसी इनिया वध वध के गल्ला क्यों कर रहे हो पहले मैनू ए दसो भाई जान वधे क्यों नहीं अगर तुसी इस मुंह नाल मतलब इंटरव्यू ले सकदे हो ते मैं मतलब भैण भरावां दा वड्डा नहीं हो सकदा देख रहे हो तुसी समझ रहे हो कि यह मेरे नाल लड़ रहे ने लड़ नहीं रहे ये अपनी अंदर की मुहब्बत मेरे नज़ार कर रहे हैं अच्छा बेला साहब तुसी जिहड़े तुहाडे वैल विशर तुहाडे फैनस तुहानू थिएटर च वेखते हैं वो तुहाडे को यह सुनना चाह रहे हैं कि तुहानू आम रूटीन च जो तुसी आप बोर होंदे हो किहड़े आर्टिस्ट नू तुसी वेखना पसंद करदे अमानुल्लाह साहब अल्लाह पाक उन्होंने जन्नत नसीब करे साडी फील्ड दे किंग ऑफ कॉमेडियन सिर्फ वो ने बेशक बेशक शान बेला साहब मैं थोड़ी गल तो मुतफिक हाँ तो इस गल च कोई इतराज़ करना बनता ही नहीं नो डाउट अच्छा ये दसो कि आम रूटीन च मिठे च तुहानू खाण च की पसंद है तो नमकीन च की पसंद है हुण मिठा मेरे वाल वेख के ना कह देना कि शायद तुहानू पसंद है अपनी पसंदीदा डिश दसनी मैं जरूर अपनी पसंद दसना फिलहाल मैनू ये पसंद है कि तुसी मेरे तो दूर होइयो गल करोना दी नहीं भाई जन स्मेल भी काफ़ी सारी आ रही है यानी कि तुसी बाहर दा परफ्यूम कदी उहदी खुशबू फील नहीं कीती तुसी केड़ा बाहर दा यूरोप का लाए मैं यूरोप का मैं सदके तुसी पाजी है मतलब जेड़े हुसैना के बैठे होंगे ना तुसी उन्होंने को भी मंगन जाओ उन्होंने पता होंगे भी उधार मंगन आया तो तुसी यूरोप का किधरों आ गया मैं ये दसो खान साहब सर मैं यूरोप गया सी अज तो तकरीबन 3 साल पहले सिडनी अच्छा जी उतो मैं लिया परफ्यूम वह लाए है तो वापस क्यों आ गए हो तुसी उधर ही रहेंगे साड़ी की मतलब मौत पई है इस करोना के दौर च भी मतलब ताड़ी स्मैल दे नाल बैठे हैं भाजी ये साड़ी हिम्मत समझो किस दौर च भी ते बैठे हैं नहीं तो अपने तो दूर होए पे हाँ ये तुसी अपनी हरकतों तो होए हो कि तुसी ये भी करोना दे पा देना ये भी मेरे ते पा दियो मेरे चैनल ते पा दियो जी नहीं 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 यार भाई करोना दी वही तो हरकतां की नहीं तो मैं अपने चाहण वालिआं नूं सिर्फ इन्नी कु रिक्वेस्ट करांगा कि करोना बहुत ही खतरनाक जी बीमारी है
लिहाजा मैं फनकार हाँ, मैं इस पब्लिक को हसते हुए तो वेख सकना, रोंद हुए परेशान नहीं वेख सकता। तो मैं ही कहूँगा परहेज करो बहर आन जान तो, तुसी भी भाजी परहेज करो, मतलब कि तुसी रोजाना कैमरा चुके दौड़ पैंदे हो इंटरव्यू लैण तो। यानी कैमरा मेरा अपना भी मकसद भी कहता दौड़ कहता पैंदा, मैं चोरी का समान मेरा नहीं, मतलब तुसी अगले हुण तुसी आ जांदे हो, मतलब इस कोरोना दे दौर च भी साढ़े घर वाले साडे नाल लड़न दे हुंदे गए, इस मुंडे नूं कड्डो तुसी, मतलब आ गए इंटरव्यू लैण। यार मुंडे नूं मैं डेली तेरे घर के फिरदा रहिंदा, मैं मंगता वां, मैं साईं आ वी दौरे पैंदे वी तेरे घर दे, बार बार बूहा खड़काना मैं। यार शान बिल्ले साहब की हो गया तुहानूं? देखो दोस्तों, फनकार किधरे भी होवे हट नहीं सकता अपनी हरकतों तो, यह सिर्फ तुहानूं आसान लई नज़र भी गल्लां कर रहे ने। तो नज़र भाई मैं अपने दोस्तों नूं यह भी दिखावांगा कि मैं करोना तो तंग आके की अपना रोज़गार शुरू किया। जी जी जी, असीं ये कैचर करन जी, कैमरा जरा प्लीज़ उधर लैके जाओ जी, जरा विखाओ इन्हां नूं। मैं दुकान पाई है नज़र भाई। वेरी गुड। तो यह बेला साहब असं पुछा कि इस क्राइसिस के दिनों भी तुम ये कारोबार शुरू किया जो शुरू तो साइड बिजनेस से? बिजनेस तो शुरू तो सी और वाले साहब का सी, तो लिहाजा आप कभी ध्यान ही नहीं दिता। हूँ सारे कारोबार वगैरह जो बंद ने, तो हूँ मैं जा ही नहीं रहा, घर भी नहीं जा रहा, जगह देख रहे हो तबूत जहा, मैं इतने ही सो रहा क्योंकि हर बंदा परेशान है, हर बंदा गुरबत तो मारे है, कोई औजार चुक जाता, पिछले दिन चोरी हुई है भाई जान। हाँ किसी ने गड्डी शायद बनवानी हो, दो ऑयल के डब्बे गायब हो गए, कुछ औजार वगैरह, मैं हूँ इतने ही सो रहा रात को ना इतने। वजह की है करोना का सिस्टम कोई एडा खराब तो नहीं है, घर चोरी हुई, मंजा भी चुकया गया, तो घर क्यों नहीं जाकर सौंदे भाई जान? मैं दुकान का भी तो कोई ख्याल करना होंगे, मतलब तुम मंजे की कड़ी गल है, इतने सुकून नहीं आता। सुकून कड़ी तुम्हें ट्राली वजी पहले मैं ये तो दसो, तुम शिगिर्द भी तुम अपना तो छोटा रखे जे तो रोब चल जाए, व्डा नहीं रखे भी थोड़े कान ना पड़ा दे, कारोबार बंद आ तुम आ जाओ भाई जान, मैं तुम देख लाँगा फिर, जरा नज़र भाई लाया फिर मैं देख लाँगा, ऐसा रोब पावगा तुम्हारी सोच होगी। देख रहे हो तुसी वैल विशर इन्हों के चाहन वाले हो कि माशाला आम रूटीन च भी काम कर रहे हैं, साइड बिजनेस नाल आर्टिस्ट दे होना चाहिए, और शान बेला साहब कह रहे हैं जी मेरे वाला का बिजनेस है, तो शुरू तो ही मैंने ध्यान करना चाहिए सी लेकिन नहीं किया, लेकिन चलो अलहमदुल्ला। शान बेला साहब थैंक यू सो मच, तुसी अपना खूबसूरत वक्त सानू दिता, अपने चाहन वाले नू दिता, स्टार ऑफ मुल्तान नू वक्त दिता, और सब तो वध खुशी हुई कि अपने चाहन वालियां नू असी किसी ना किसी तरीके अपना दीदार करा चुके हैं, काश साडे चाहन वाले भी साडे मतलब साडी अखां दे सामने आउंदे, असी तो उन्हां दी अखां दे सामने आ, बरल बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। थैंक यू सो मच शान बेला साहब। तो जी व्यूअर्स तुसीं वेख रहे हो अपने खूबसूरत फनकार दे दिल दे हाल जिहड़े उन्होंने तुहाडे नाल फैमिली मैंबर की तरह वंडे, तो इंशाअल्लाह तआला नैक्सट टाइम नैक्सट डे इंज दा ही खूबसूरत फनकार ते खूबसूरत इंसान उन्हें असी तुहाडा मुतारफ करावांगे अपने स्टार ऑफ मुल्तान चैनल के जरिए ना। तुहाडा अपना नज़र आवाज़, अल्लाह हाफिज़।